Assalamualaikum YouTube family, this is engineer इम्तियाज and you're watching my YouTube channel The Experts Solution। एक और वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होगी। एक इंटरेस्टिंग वीडियो, दो कंपैरिजन 1.2 किलोवाट 1.5 किलोवाट 2021 का मॉडल 2021 का मॉडल Xeon सीरीज Veyron सीरीज, इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे और कंपैरिजन करने के बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों के लिए कौन सा बेस्ट ऑप्शन हो सकता है कि आप लोगों को जो Xeon सीरीज है फ्रोनस की जो 1.5 किलोवाट है ये परचेज करना चाहिए या Veyron सीरीज जो 1. जो इसकी 2 किलोवाट है ये परचेज करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले पहली रिक्वेस्ट ये है कि ऑडियो पे कंप्रोमाइज़ कर लीजिएगा, एज सुन एज पॉसिबल इंशाल्लाह मैं इसको इम्प्रूव कर लूँगा। तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी अगर देखा जाए तो दोनों की बिल्ड क्वालिटी एज सच सेम है, कोई इतना डिफरेंस नहीं है। आप लोग देख सकते हैं साइड पे, अगर देखा जाए तो साइड पे आप लोग देख सकते हैं कि दोनों के आप लोगों को बटन्स और सब चीज़ नज़र आ रही होगी। ये जो इसका चार्ट है ये नज़र आ रहा होगा, इसका भी इधर ही है। और उसके अलावा डस्ट फिल्टर ऑन ऑफ बटन बिल्ड क्वालिटी तकरीबन ऑलमोस्ट सेम है। इसकी स्पेसिफिकेशन भी डिस्कस करेंगे, मैक्सिमम पे लोड कितना चला सकते हैं। उसके अलावा इस सोलर इन्वर्टर की जो दोनों सोलर इन्वर्टर हैं इसकी दोनों की जो है वो स्पेसिफिकेशन कितनी है, सोलर कैपेसिटी कितनी है, मैक्सिमम पे लोड कितना चला सकते हैं और एट दी एंड प्राइस कितनी है। आप लोग खुद डिसाइड कीजिएगा कि आप लोगों को फ्रोनस परचेज करना चाहिए या इन्वेरेक्स परचेज करना चाहिए। तो सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी में आप लोगों को बता रहा था। तो साइड पे यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे कि ये एलसीडी डिस्प्ले, इसके ऊपर आप लोगों को पता होगा कि फ्रोनस 2020 में भी एलसीडी के हिसाब से उसकी बड़ी अट्रैक्टिव लुक थी, उसमें तमाम तर पैरामीटर्स आप लोगों को नजर आ रहे थे। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसके ऊपर ये आप लोगों को बटन देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसमें अगर देखा जाए तो प्लस पॉइंट ये है इसका जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि एक 4.3 इंचेस की एक वाइड एलसीडी टच स्क्रीन आप लोगों को देखने को मिलती है। लेकिन पैरामीटर्स इस पे भी आप लोग वही होंगे और इस पे भी, इसमें सिर्फ ये है कि इसकी एलसीडी का डिस्प्ले थोड़ा सा स्मॉल है और इसमें जो है एलसीडी का डिस्प्ले आप लोगों को बड़ा देखने को मिलता है। तो एक प्लस पॉइंट मैं इसको दूंगा कि इसका एलसीडी का डिस्प्ले बड़ा है, लेकिन पैरामीटर्स दोनों के आप बासानी देख सकते हैं। उसके बाद साइड पे अगर बात की जाए फ्रंट लुक के अलावा, तो साइड पे अगर आप लोग देख सकते हैं कि साइड पे दोनों के ये डस्ट फिल्टर हैं और बाकी कम्युनिकेशन पोर्ट्स आप लोगों को देखने को मिल रही होंगी। बाकी बैक साइड पे अगर देखा जाए तो बैक साइड एज सेम है, कोई ऐसा चेंज नहीं है। अब वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन बोथ इन्वर्टर्स के इनकी स्पेसिफिकेशंस। पहले हम स्पेसिफिकेशन डिस्कस कर लेते हैं। जो इसका मॉडल है इसका फ्रोनस का जो 1.5 किलोवाट है इसके डिस्कस कर लेते हैं। 2000 वॉट्स की सोलर कैपेसिटी एमपीपीटी के साथ आप लोगों को इसके साथ मिलेगी 1000 वॉट्स की एमपीपीटी। अब बात कर लेते हैं 2000 वॉट्स की सोलर जनरेशन, एनर्जी लॉसेस के बाद कितने होंगे, तकरीबन 1500 वॉट्स आप लोगों को बासानी इसके ऊपर आप लोग सोलर जनरेशन ले सकते हैं। इसकी बात कर लेते हैं तो 1.2 किलोवाट सोलर कैपेसिटी 1000 वॉट्स, तो जो सोलर से जनरेशन होगी वो कितनी होगी, वो इसके साथ तकरीबन कुछ 700 वाट्स, 650 700 वाट्स, 650 700 वाट 1500 वाट्स। ये एक बड़ा डिफरेंस है अगर आप दोनों को कंपेयर करते हैं कि प्राइस के इस लिहाज से भी डिफरेंस है और सबसे बड़ा जो मेजर डिफरेंस है वो सोलर कैपेसिटी और सोलर जनरेशन का भी डिफरेंस है। एमपीपीटी प्योर एमपीपीटी चार्ज कंट्रोलर के साथ एमपीपीटी कितना है 80 एम्पेयर का। इसका एमपीपीटी कितना है आप लोगों के सामने, इसका एमपीपीटी अगर देखा जाए तो इसका एमपीपीटी है 50 एम्पेयर का। इसकी जो वोल्टेज रेंज और इसकी वोल्टेज रेंज तकरीबन को 30 वोल्ट डीसी से है, इसकी वोल्टेज 120। ये प्लस पॉइंट इसको जानता है, लेकिन ये है कि इसकी सोलर जनरेशन ज्यादा होने की वजह से एमपीपीटी रेंज ज्यादा है। अब बात कर लेते हैं कि इसके साथ आप लोग अप्लायंसेस कौन सी चला सकते हैं और इस Veyron सीरीज के साथ अप्लायंसेस कौन सी चला सकते हैं। अगर इसके साथ आप एक बैटरी लगाते हैं, विदाउट बैटरी ये दोनों वर्क नहीं करेंगे। एक बैटरी लगाते हैं आप इसके साथ, सोलर कैपेसिटी पूरी करते हैं, तो आप इसके साथ एक 1.5 टन का डीसी इन्वर्टर एसी आप इसके साथ चला सकते हैं। लेकिन इसके साथ आप लोग 1.5 टन का डीसी इन्वर्टर एसी नहीं चला सकते। बाकी अप्लायंसेस की बात की जाए तो 1500 वॉट्स की जनरेशन है। 1500 वॉट्स की जनरेशन में आप लोग बासानी जो है बाकी लोड जैसे कि वॉशिंग मशीन, फ्रिज, आयरन और इस तरह की तमाम तर चीज़ें जो हैं, 4 से 5-6 पंखे हो गए, टीवी हो गया, एलईडी लाइट्स होगी, तो तमाम तर चीज़ें आप Xeon फ्रोनस 1.5 किलोवाट पे चला सकते हैं। जबकि इसके ऊपर आप 1200 वाट्स
तक से ज़्यादा का लोड आप इसके ऊपर नहीं चला सकते। अब बात कर लेते हैं जो एक मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फ्रोनस ने जो ये इंट्रोड्यूस किया है, तो उसकी प्राइस और इसकी प्राइस में देयर आर मतलब कि एक लार्ज डिफरेंस है इसकी प्राइस और इसकी प्राइस में। इसकी प्राइस 32,200 रुपये ऑफिशियल प्राइस, रिटेल प्राइस, और इसकी अगर प्राइस की बात की जाए तो इसकी प्राइस भी तकरीबन 31-32 हज़ार रुपये के करीब। अब ये आपको जो डिस्काउंट प्राइस में मिलेगा, ये आपको डिस्काउंट प्राइस मिलेगा 31 हज़ार रुपये का, और इसका एक्जॉन का अगर बात की जाए तो डिस्काउंट प्राइस में ये आप लोगों को बआसानी आप लोग परचेज कर सकते हैं 27,500 रुपये में। अगर आप मेरे सब्सक्राइबर्स हैं तो ये इन्वर्टर आप लोगों को 27,500 रुपये मिलेगा। सोलर जनरेशन ज़्यादा है, सोलर कैपेसिटी ज़्यादा है, MPPT चार्ज कंट्रोलर ज़्यादा है, उसके अलावा इसकी वारंटी भी अगर देखा जाए तो 1+7 है। 1+7 का मतलब क्या है? 1+7 का मतलब ये है कि 7 साल इसकी जो सर्विस फ्री वारंटी है और 1 साल इसकी प्रोडक्ट एंड सर्विस वारंटी है। और इसकी अगर बात की जाए तो इसकी जो वारंटी है वो वारंटी इसकी है 5 साल की, और 5 साल की वारंटी में 2 साल की इसकी प्रोडक्ट वारंटी है और 3 साल इसकी सर्विस फ्री है। दोनों का कंपैरिजन आप लोग कर सकते हैं। अगर मेरी प्रेफरेंस जो होगी वो फ्रोनस को होगी। उसकी वजह क्या है? सोलर कैपेसिटी ज़्यादा है, सोलर चार्ज कंट्रोलर ज़्यादा है, उसके अलावा सोलर जनरेशन ज़्यादा है, MPPT चार्ज कंट्रोलर ज़्यादा है। प्राइस में देखा जाए तो प्राइस में 4 से 5 हज़ार रुपये का आप लोगों को प्राइस कट भी देखने को मिलता है। तो ये थी इन दोनों का कंपैरिजन। आई होप कि आप लोग बासानी फैसला कर सकते हैं कि आप लोगों को एक्सजॉन की तरफ जाना चाहिए, फ्रोनस की तरफ, या फिर आप लोगों को इन्वेरेक्स की जानब जाना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। एक और चीज़ कि ये सोलर इन्वर्टर आप लोग परचेज कहाँ से कर सकते हैं? ये सोलर इन्वर्टर आप लोग इशफाक सोलर सोल्यूशन से परचेज कर सकते हैं। मोहम्मद शयान साहब का जो कॉन्टैक्ट नंबर है व्हाट्सएप का वो स्क्रीन पे आ रहा होगा, आप लोग उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में भी उनका कॉन्टैक्ट नंबर होगा, आप उनसे रब्ता करके थ्रू कोरियर या बिल्टी के थ्रू मंगवा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इस तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए बनाता रहूँ। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।